कितना अच्छा होता अगर लैपटॉप का कीबोर्ड या टाइपराइटर के कीज ABCD लेआउट में होते। क्या ज़रूरत थी इसे QWERTY लेआउट में करने की। ये तो हम सबको पता है कि कंप्यूटर से पहले टाइपराइटर का इन्वेंशन हो चुका था और पहले टाइपराइटर के कीज ABCD लेआउट में ही हुआ करते थे और स्पीड भी काफ़ी अच्छी होती थी। पर इसके साथ प्रॉब्लम यह थी कि ABCD लेआउट में होने के कारण कीज़ के बीच में ज़्यादा गैप नहीं होता था और ज़्यादा स्पीड के कारण ये कीज़ आपस में ही टकराते थे, जिस कारण कीज़ को बार बार ठीक करना पड़ता था क्योंकि ये जाम हो जाया करते थे और टाइपिस्ट का काफ़ी समय बर्बाद हो जाया करता था। टाइपिस्ट की इस प्रॉब्लम को देखते हुए 1874 में क्रिस्टोफर लैथम सोल्स ने पहली बार QWERTY कीबोर्ड को डिज़ाइन किया, पर उस समय इसे रेमिंगटन 1 के नाम से जाना जाता था क्योंकि क्रिस्टोफर लैथम सोल्स ने 1873 में न्यूयॉर्क की एक कंपनी रेमिंगटन एंड सन्स गनस्मिथ के साथ टाइपराइटर को बड़े स्केल पे बनाने का कॉन्ट्रैक्ट साइन किया था और इसी कंपनी के नाम पे इसे रेमिंगटन 1 बोला जाता था। पर समय के साथ साथ लोगों को यह QWERTY लेआउट बहुत पसंद आने लगा और इसे लोग QWERTY टाइपराइटर कीज के नाम से जानने लगे। वैसे इस QWERTY फॉर्मेट को बहुत सोच समझकर बनाया गया है। इसमें इंग्लिश के ज़्यादा यूज होने वाले लेटर्स जैसे E, I, S, M आदि को फिंगर्स के रीच में रखा गया है और कम यूज होने वाले वर्ड्स जैसे Z, X को नीचे और साइड में प्लेस किया गया है ताकि टाइपिंग स्पीड बनी रहे। बाद में जब कंप्यूटर का इन्वेंशन हुआ तब कंप्यूटर के कीबोर्ड में भी इसी फॉर्मेट को फॉलो किया गया क्योंकि लोग इस फॉर्मेट के साथ यूज टू हो चुके थे। वैसे आपको जानकर हैरानी होगी कि QWERTY लेआउट एकमात्र कीबोर्ड लेआउट नहीं था, कई और भी कीबोर्ड लेआउट थे जो कुछ सालों में बनाए गए थे जैसे डेवरॉक सिंप्लीफाइड एंड कोलेमैक लेआउट, पर ये मार्केट में चल ही नहीं पाए क्योंकि लोग काफ़ी ज़्यादा QWERTY लेआउट पे यूज टू हो चुके थे।